नमस्कार। पंजाब इंजीनियरिंग इंदौर में आपका स्वागत है। ये हैंड ऑपरेट फ्रेंच फ्राइज बनाने वाली मशीन है। इसमें आप आलू के फ्रेंच फ्राइज बना सकते हैं या प्याज की कटिंग करना हो वो भी कर सकते हैं, कोई वेजिटेबल कटिंग करना हो वो भी कर सकते हैं। हैंड ऑपरेट है ये आपको अपना मटेरियल रखना होगा और इसको इस तरह से प्रेस करेंगे तो जो भी आपका मटेरियल है वो कटिंग होकर चॉपिंग होकर नीचे से निकल जाएगा। इजी ऑपरेट मशीन है, इसको घर में कोई भी ऑपरेट कर सकता है। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्प्ले के ऊपर नंबर मिल जाएंगे हमारे, इन नंबरों पर कांटेक्ट कीजिए। आपको मशीन का प्राइस, इसकी डिटेल जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद।